दिन भर मंदिर मस्जिद की राजनीति करने वाले बाबा ने पूरे उत्तर प्रदेश में इतने मंदिर तुड़वा दिए हैं कि उन्होंने मुगलों को भी पीछे छोड़ दिया है। और सोचिए, इन लोगों में इतनी लापरवाही है कि लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी के कर्मचारी जो मंदिर तोड़ रहे थे वे खुद ही इस मंदिर की चपेट में आ गए। अचानक गुंबद भर भरा कर गिर पड़ा और एक पीडब्ल्यूडी कर्मचारी की मौके पर ही मौत हो गई। ये लोग जिस मंदिर से चंदा आता है उसे लूट लेते हैं और जिस मंदिर से चंदा नहीं आता उसे विकास के नाम पर तुड़वा देते हैं। लेकिन हमारे देश के हिंदुओं की भावनाएं यहाँ आहत नहीं होती। ये लोग असली हिंदू है ही नहीं, ये लोग किसी विशेष पार्टी के हिंदू हैं।